मैं एक लड़के की कहानी सुनाता हूँ। उसका नाम था राघव और वह बहुत गरीब था। और आगे देखो। किसी ने सही कहा है, सपने वही सच होते हैं जो नींद तोड़ देते हैं। ये कहानी है राघव की, एक छोटे से गांव का लड़का जिसके पास ना पैसे थे ना पहचान, सिर्फ एक चीज थी, इरादे। सुबह 4 बजे उठता, चाय बनाता और स्टेशन के बाहर छोटी सी थैली लगाता। लोग यूज चाय वाला कहते थे, लेकिन उसके दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। एक दिन एक आदमी ने चाय लेते हुए कहा, पढ़ता क्यों नहीं, कुछ बन जाता। उस रात राघव ने ठान लिया, अब कुछ करके दिखाना है। दिन में चाय बेचता, रात में पढ़ाई करता। मोबाइल भी नहीं था, लाइब्रेरी की पुरानी किताबें और एक जलता हुआ दिया, वही उसका इंटरनेट था, वही उसकी दुनिया। 3 साल तक लोग हंसते रहे, आरी ये चाय वाला क्या आईएएस बनेगा। लेकिन राघव सिर्फ एक ही बात सोचता, मैं रुक गया तो सब सही हो गए। और एफआईआर आया वो दिन, जब रिजल्ट आया, उसके गांव के लाउडस्पीकर पे सिर्फ एक नाम गूंज रहा था। लोग जिनके लिए वो चाय वाला था, आज उसके पैर छू रहे थे। म्यूजिक थोड़ा हाई होता है, इमोशनल राइज। सक्सेस का मतलब सिर्फ पैसा नहीं होता। सक्सेस होती है वो जर्नी, जहां हर दिन हार के बाद भी खुद से कहना पड़ता है, मैं रुक नहीं सकता। अगर राघव चाय बेचकर चैंपियन बन सकता है, तू क्यों नहीं। तेरे पास तो मोबाइल है, इंटरनेट है, टाइम है, बस चाहिए तो एक आग। अगर भाई राघव जैसा लड़का इतना कर सकता है तो भाई तू क्यों नहीं कर सकता। तू भी तो एक आदमी ही है, ही इंसान। तू हाय वह सब कर सकता है, बस थोड़ा जोश चाहिए और आत्मविश्वास। अगर भाई कुछ कर रहे हो तो उसे छोड़, मैट इनफ यानी प्रैप्ट एंड अचीव पाना ना ले, मत छोड़ किसी कम को। तुम कर सकते हो जो दुनिया ने नहीं की, वह तुम कर सकते हो, बस हिम्मत से डरते हो, वाई लगे रहो, एक ना एक दिन तो प्रैप्ट हाई होगा, ट्राई अगेन। एंड डायलॉग डीप टोन में, जिंदगी हार तपती है जब तू कोशिश करना छोड़ देता है, तो उठ, चल और जीत ले। स्क्रीन फेड आउट, टेक्स्ट आता है, बिलीव इन योरसेल्फ।